हेलो, सभी लोग गौर से देखिए। इस चीज का गिलास है, इसके ऊपर मटकों का बैलेंस बनाते हुए नंगे पाँव से नाच दिखाई जाएगी। सभी लोग गौर से देखिए, क्या बात है। सभी लोग गौर से देखिए, लोहे के खील इसके ऊपर मटकों को बैलेंस बनाते हुए नंगे पांव से नाच दिखाई जाएगी। सभी लोग गौर से देखिए। ओ सागर पानी भरवा जैसा नजारे लगेगी, ओ सागर पानी भरवा जैसा नजारे लगेगी, ओ नजारे लगे जा